छोटे से शुरू करें, बड़ा कमाएं। खोया मेकिंग मशीन और स्टीम बॉयलर लगाकर शुरू करें अपना डेयरी या मिठाई बिजनेस। स्टीम से चलने वाली मशीन बिना दूध जलाए देती है शुद्ध खोया और आसान टिल्टिंग सिस्टम से सफाई भी झंझट फ्री। जयपुर स्टीम एनर्जी से पाइए मशीन, बॉयलर, सर्विस और सेटअप सपोर्ट, सब कुछ एक जगह। अब मौका है अपना खुद का प्लांट लगाने का।